जिंदगी बदलने के लिए बड़े मौके नहीं चाहिए। कभी कभी एक कप चाय, खिड़की से आती धूप और किसी पुराने से गाने की धुन भी काफी होती है। कभी दोस्तों की हंसी तो कभी मम्मी की डांट भी खुश रहने की वजह बन जाती है। हम सोचते हैं ना कि खुशियाँ बहुत बड़ी चीज होती है, पर सच ये है कि खुश रहना भी एक आदत है जो हर सुबह शुरू होती है हमारे छोटे छोटे एहसासों से। तो मुस्कुराओ बिना वजह भी, क्योंकि जिंदगी हर रोज उतनी ही हसीन होती है जितना हम उसे महसूस करते हैं। और हाँ, अगर तुम्हें कभी मुस्कुराने की कोई वजह न मिले तो बिना वजह भी मुस्कुरा लेना, क्योंकि तुम्हारी मुस्कान भी कभी किसी और के लिए मुस्कुराने की वजह बन सकती है।